हे गाइस। सो कैसे दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम लोग ठीक होगा। ओके तो गाइस, आज मैं करूँगा एक बेस्ट एंटरटेनमेंट जो कि करूँगा मैं बलून्स के ऊपर। और गाइस जो तुम्हें दिख रहे हैं बलून्स, ये कुछ बहुत अलग तरीके के बलून्स हैं। ओके सो मैंने ले लिया सुई जो कि बहुत उनके लिए है, जिसे कहते हैं आलपिन, जो लेडीज़ के लिए होता है गाइस। ओके सो यह है मेरा 1 रुपये का बलून जो कि एक है, यानी सिंगल। ओ सो गाइस, तुम लोग देख सकते हो कैसे फूटा है ये। अब गाइस बात करते हैं अपने 2 रुपये वाले बलून्स की, जो कि ये भी सिंगल है। ओ सो तुम लोग देख सकते हो ये कितना अजीब था, इसकी इफेक्ट साउंड कितना खतरनाक था गाइस। ओके गाइस, अभी फिलहाल हम देखेंगे जो कि बहुत अच्छा है। मैंने इसको बनाया है और जो भी दिख रहा है तुम्हें सब मैंने इसको बेस्ट तरीके से बनाया इस कंटेंट को गाइस। ओके गाइस, मैं फ़िलहाल ये लगा कर आ चुका हूँ अपने कानों पर, जो कि मेरे कान से फट ना सके। और मैंने उठा लिया एक और फिर से पिन, जो कि बहुत नोकीली पिन है। एंड गाइस मैंने उठा लिया अपने बलून्स, जिसके अंदर गाइस 3 बलून्स हैं, वो भी 1 रुपये वाले। इस बलून के अंदर गाइस 3 बलून्स हैं जो कि बहुत तेज़ फूटेंगे। और अब स्टार्ट करते हैं, इसका साउंड इफेक्ट सुनते हैं कैसा है। ये स्टार्टिंग। ओके सो गाइस, तुम लोग इसमें कितना डर गया था अभी जब मैं इस बलून को फोड़ा था मैंने। और देखो तो कितने सारे बलून थे इसके अंदर, जो कि बहुत अलग इसकी वॉइस थी, जो साउंड इफेक्ट था वो खतरनाक था गाइस। अब मेरे पास बचे हैं 2 तरह के बलून, जिनकी जो कि गाइस बहुत, इसके अंदर 2 बलून्स हैं, वो भी इसके अंदर 4 बलून है और इसके 2 रुपये वाला बलून है गाइस। ये 2 रुपये वाला बलून था गाइस, जिसकी आवाज़ बहुत तेज़ निकली है और बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगी थी इसकी आवाज़, बिल्कुल मेरे हाथ पर लग चुका था गाइस। उस वजह से मैंने इसको फोड़ा था तो बहुत तेज़ लगा था, मेरे पर ड्रैगन एक निशान पड़ चुका था गाइस। ओके तो ये पूरा फूट चुका है। और गाइस अब उठाते हैं हम अपने इस वाले बलून को, जो कि बहुत छोटा फुला है, लेकिन गाइस इसके अंदर 6 बलून्स हैं। ओके ये है 2 रुपये वाला, बट इसके अंदर 6 बलून्स हैं, जो कि बहुत तेज़ साउंड होगा इसका। इसके अंदर 4 बलून गाइस नहीं है, इसके अंदर ये 2 वाला बलून है और इसके अंदर 6 बलून्स हैं। ये 1 बलून 2 रुपये का है, इसलिए छोटा फुला है ये, क्योंकि इसकी जो रबड़ है थोड़ी सख्त है, थोड़ी टाइट रबड़ है, तो इसलिए ये थोड़ा छोटा फुला है, वरना ये बहुत बड़ा फूल था। और ये 2 रुपये का 1 बलून है, इसके अंदर 6 बलून है। अब इसकी आवाज़ सुनते हैं। ओह सो गाइस, तुम लोग देख सकते हो कितनी तेज़ की साउंड थी, जो कि बहुत देर तक गूंजी। और इसने मेरे हाथ को एक लाल कलर की निशान। ओह ये क्या हुआ गाइस, तुम लोग देख सकते हो खुद। ओह ये क्या हुआ गाइस, तुम लोग देख सकते हो खुद ही गिर चुकी है ये। मेरे भाई की एक मशीन है, ये हाथ वाले, जिससे हाथ टाइट होते हैं, ये खुद ही गिर चुकी है गाइस, मुझे खुद नहीं पता। वो 2 वाले बलून से गिरी है, उसके अंदर 6 बलून थे, जो कि मैं तुम्हें दिखा सकता हूँ अभी कौन कौन से रंग के थे। एक येलो कलर का था, एक आसमानी कलर का था, और एक बैंगनी कलर का था, और एक ग्रीन कलर का था, और एक लाइट ग्रीन था, और एक ऑरेंज कलर का था। ओके सो तुम लोग देख सकते हो ये 1 बलून खाली 2 वाला है, और इसके अंदर 6 बलून थे गाइस, जो कि ये मशीन ऑटोमेटिक नीचे गिर चुकी है। ये 3 बलून हो चुके हैं हमारे, और 3 नीचे पड़े हैं ये हमारे पूरे 3 बलून, आई मीन पूरे 6 बलून हो चुके हैं, जो कि फूट चुके हैं। और गाइस तुम लोग अभी देख सकते हो कितनी तेज मशीन गिरी थी, इसकी आवाज़ कैसी थी। ओके सो ये भी गाइस बलून थे, जो कि 2 वाले थे, इसमें 4 थे, जो मैंने इससे पहले फोड़ा था। और ये भी गाइस बलून है, इसके 1 वाला था, ये इसके अंदर 3 बलून थे। और गाइस ये भी शायद इसी का हिस्सा ही होगा। ओके सो अभी गाइस ये हमारा 1 2 वाला था, और इसके अंदर 1 ही बलून था, मतलब ये खुद ही 1 ही था। ओके
गाइस अभी मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि मैंने क्या करके पहन के इसको वीडियो बनाई थी गाइस, क्योंकि बहुत रिस्की वाला काम था। मैंने अपने एयर्स पर लगा ली थी एक पट्टी, जिससे कि मेरे कान ना फटे, और ब्लूटूथ लगा लेते मैंने, ताकि मेरे जो कान के पर्दे हैं वे फट ना जाए, जिनसे ब्लड ना आए बाहर। ओके गाइस, क्योंकि इनका साउंड बहुत तेज़ था, अब तुम खुद सोच सकते हो। मशीन गिर चुकी है गाइस लास्ट वाले बलून्स में। सोचो मेरे कान में क्या हाल होता। और वैसे मैं गाइस अभी फ़िलहाल थोड़ा सा मुसीबत में चल रहा हूँ, तो इसलिए। और ये गाइस मशीन तो तेजी पर लगी है, एंड मैंने गाइस को पूरा इकट्ठा कर लिया। और अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा अभी इकसार करने के बाद मैंने इसको पूरे इकसार कर लिया, साफ़ कर लिया है। और चैनल तुम्हें पसंद आए तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो यार, सब्सक्राइब करो मुझे, और बहुत कुछ करते चलो यार गाइस, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए ऐसे कंटेंट लेके आता रहूँगा जो कि एंटरटेनमेंट होगी, क्रेजी होगी, मिस्ट्री ऑफ चैलेंजेस, एडवेंचर, और भी बहुत कुछ होगा गाइस। सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो गाइस। अभी मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूँ कि कहाँ से गिरी थी मशीन, ताकि तुम्हें ऐसा ना लगे कि वो मशीन मैंने गिराई थी। गाइस देखो मशीन खुद गिरी थी, जो कि कुछ यहाँ से गिर के और यहाँ पर आई थी। एंड आई थिंक मैंने सोचा कि यार खुद क्यों कैसे गिर चुकी थी, बट गाइस जब मैंने देखा तो ये मेरे बलून से गिरी थी गाइस। सो चलते हैं, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, शेयर करो।